बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम फैज़ान रहमान है और आज मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट है। फैज़ान, आप मुझे ये बताएं कि कंप्यूटर किसने बनाया है? कंप्यूटर चार्ल्स बेबेज ने। चार्ल्स बेबेज ने। किस सन में? बनाया था चार्ल्स बेबेज ने 1822 में। हाँ, शाबाश, वेरी गुड। ठीक है बेटा, आप स्टार्ट कर दें टाइपिंग अपनी। शाबाश, वेरी गुड, बेहतरीन। शाबाश, वेरी गुड, वेरी गुड फैज़ान बेटा, आपका स्कोर तो बड़ा अच्छा है। आपने 60 स्कोर हासिल किया है, तो इस हिसाब से आपको 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।